أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم ناظرین کرام اللہ تعالیٰ کا فضل و احسان ہے کہ آج ہم اس کے دین کو سمجھنے کے لیے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو سننے کے لیے جمع ہوئے ہیں۔ اس نعمت پر ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ جہاں دنیا کے بہت سارے لوگ اپنے اوقات نہ دنیا کے فائدے میں نہ آخرت کے فائدے میں بلکہ بیکار بغیر کسی مقصد کے اپنی زندگی برباد کر رہے ہیں، اپنے اوقات ضائع کر رہے ہیں، کھیل کود میں، تماشے میں اور پروگراموں کے، غلط پروگراموں کے دیکھنے میں، موبائل میں، اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو نعمت دی، توفیق عطا فرمائی کہ ہم تھوڑی دیر کے لیے اللہ تعالیٰ کے دین کو سننے کے لیے ہم بیٹھے۔ یہ اللہ کا احسان ہے اور اس پر ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ ناظرین کرام، آج جس موضوع کے ساتھ میں آپ کے سامنے آیا ہوں وہ وقت کا بہت ہی اہم موضوع ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ بعض دشمنان اسلام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ایسی نازیبا حرکتیں کی جس کی وجہ سے مسلمانوں کے جذبات بھڑک اٹھے اور ہر جگہ احتجاجات اور مظاہرے اور مختلف قسم کی چیزیں نظر آ رہی ہیں، جس کی وجہ سے مسلمانوں کی محبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اور ان لوگوں کا ایمان، ان لوگوں کا جوش و خروش بہت ہی واضح نظر آتا ہے۔ لیکن میرے محترم بھائیوں اور بہنوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور آپ کے ناموس کی عزت کی حفاظت اور آپ کی طرف سے دفاع کرنا، اس کا طریقہ کیا ہے؟ اس کا طریقہ یہ نہیں کہ ہم کسی ملک کے قانون کے خلاف کوئی ایسی حرکت کر بیٹھیں جس کی وجہ سے ایسی مصیبت دوسرے مسلمانوں اور معصوم لوگوں پر بھی آ جائے۔ لہذا جس ملک میں آپ رہ رہے ہیں وہاں کے قوانین اور وہاں کے نظام کا لحاظ کرنا ضروری ہے۔ آپ کو معلوم ہے مکے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 13 سال نبی بننے کے بعد تھے، وہاں طرح طرح کی تکلیفیں آپ کو دی جا رہی تھی، آپ کے صحابہ کو دی جا رہی تھی، لیکن رد عمل کے طور پر، ریاکشن کے طور پر آپ نے کچھ نہیں کیا، صبر کیا اور صبر کرنے کی تلقین کی۔ قرآن کریم آپ کو برابر صبر کرو، صبر کرو، صبر کی تلقین کرتا رہا۔ لہذا ایسے ملک میں رہتے ہوئے جہاں پر اسلام کا قانون نہیں ہے، وہاں پر ہم ایسے کام کرنا، ایسی حرکت ہم سے سرزد ہونا جس کی وجہ سے امن عام متاثر ہو اور جس کی وجہ سے معصوموں کی جان جائے، یہ ہرگز مناسب نہیں ہے۔ اور دوسری بات، ہم مسلمان، بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، یہ مسائل بار بار آ رہے ہیں، ہم کیا سبق لے رہے ہیں؟ ہم ایسے جب مسائل آتے ہیں تو چوکنے ہو جاتے ہیں، چند دنوں کے لیے ہماری حرکت رہتی ہے،
हमारी नशात रहती है और चंद दिनों के बाद ये सब कुछ खत्म हो जाता है। और कैसी हरकतें हमारी कि हम रोड़ों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिखकर हजारों की तादाद में जमा हो जाते हैं, लाखों की तादाद में जमा हो जाते हैं, नारे लगाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ के गुण गाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस और इज्जत की तरफ से दिफा करने का ये तरीका नहीं है मेरे बुजुर्गों, मेरे भाइयों। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से कैसा दिफा करना चाहिए, आइए आज के इस मुख्तसर से तकरीर में हम बताएंगे आपको कि क्या क्या ऐसी चीजें हैं, ऐसे गोशे हैं जहां पर हम और आप बल्कि हम में का हर मुसलमान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत कर सकता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद कर सकता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और सुन्नत की तरफ से दिफा कर सकता है। बेशक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद करना, आपसे मोहब्बत करना, आपके नक्श कदम पर चलना, आपकी हर सुन्नत पर अमल करना, ये मुसलमान का अव्वलीन फर्ज है। हर मुसलमान को चाहिए हत्तल मखदूर अपने अपने उसात के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद फरमाए। अल्लाह ताला फरमाता है इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम, अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। और अल्लाह ताला फरमाता है कि अगर तुम नबी की मदद नहीं किए तो बेशक अल्लाह ताला ने उसकी मदद फरमाई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अल्लाह ने मदद फरमाई जब कुफार ने उनको निकाला, मक्के से जब निकाला, और अल्लाह ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी में मदद फरमाई। 13 से ज्यादा मरतबा दुश्मनान इस्लाम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने की साजिश की और अल्लाह ताला ने बचाया, अल्लाह ताला ने अपने दीन को गालिब किया। अल्लाह ताला फरमाता है फल्लदीन आमनू बिही वअज़रूहु वनसरूहु वत्तबअ नूर अल्लज़ी उन्ज़िल मअ उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। अल्लाह का इरशाद है, अल्लाह ताला फरमाता है कि जो लोग उस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए और उनकी तायीद की, उनकी मदद की, उनकी इज्जत की, और वो नूर जो उनके साथ उतारा गया उसकी उन्होंने पैरवी की, फॉलो किया, यही सही माने में कामयाब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद करना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से दिफा करना, यह हर मुसलमान पर फर्ज है। इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ गुस्ताखी अल्लाह की शरीयत के खिलाफ गुस्ताखी है, अल्लाह के खिलाफ गुस्ताखी है, बेदबी है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इतने एहसानात हम पर हैं कि सुभान अल्लाह, अपनी उम्मत के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी जिंदगी में कुर्बानियां दी। आप अपनी उम्मत को याद करके रोते थे और अल्लाह ताला से दुआ करते थे। शफाअत की जो हदीस है जिसको अनस रजी अल्लाह अन्हु ने रिवायत की सही बुखारी और मुस्लिम में, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब सारी दुनिया के लोग आएंगे और अल्लाह ताला के पास जाकर सिफारिश करने के लिए कि अल्लाह ताला मैदान महशर में जमे हुए लोगों के दरमियान अल्लाह ताला फैसला करे ताकि जन्नत वाले जन्नत को जाएं और दोजख वाले दोजख को जाएं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सारे अनबिया भेजेंगे। हर नबी कहेंगे कि नहीं, मैंने अल्लाह के पास सिफारिश नहीं कर सकता, मेरे अंदर इतनी हिम्मत नहीं। और आखिर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबीयीन के पास जब आएंगे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाकर सजदे में गिरेंगे और अल्लाह ताला आपको ऐसे अल्लाह ताला की तारीफ हम्द व सना अता फरमाएगा कि बहुत देर के बाद
अल्लाह ताला कहेगा, ऐ मोहम्मद अपने सर उठाओ और जो मांगना है मांगो, तुम्हें दिया जाएगा, जो जिसके हक में सिफारिश करना है सिफारिश करो, तुम्हारी सिफारिश कबूल होगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहला जो लफ्ज़ कहेंगे, उम्मती उम्मती, मेरी उम्मत मेरी उम्मत। अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म होगा कि जो लोग जिनके दिलों में जौ के दाने के बराबर भी ईमान है उनको निकाला जाए और उनको जन्नत भेजा जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करेंगे, फिर आएंगे, फिर सजदे में गिर जाएंगे। चार मर्तबा इस तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहेंगे और हर मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर पहले शुरू के तीनों मर्तबा उम्मती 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 का लफ्ज, अय अल्लाह मेरी उम्मत, अय अल्लाह मेरी उम्मत, अय अल्लाह मेरी उम्मत। आप जरा बताइए, अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे नबी ना होते हमारा क्या हाल होता? आपने एक मर्तबा अंसार के सामने इस एहसान को बताया, फरमाया, अलम अजिदकुम ज़ुल्लालन फहदाकुमुल्लाहु बी वकुंतुम मुतफर्रिकीन फअल्लफकुमुल्लाहु बी वआलतन फअग्नाकुमुल्लाहु बी। क्या तुम गुमराह नहीं थे, अल्लाह ताला ने मेरे जरिए तुम्हें हिदायत दी, और तुम आपस में लड़ रहे थे मर रहे थे और अल्लाह ताला ने मेरे जरिए तुम्हारे दरमियान मोहब्बत और उल्फत को डाल दी, और तुम मोहताज थे फकीर थे फाकाकश थे और अल्लाह ताला ने मेरे जरिए तुम्हें मालदार बनाया बेनियाज बनाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेशुमार एहसानात हैं। याद रखिए कि इस दुनिया में सारी इंसानियत पर जो भी खैर है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से है, और जो भी शर है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत की वजह से है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत जन्नत को जाने का एक बेहतरीन जरिया है। मेरे बुजुर्गों, एक बद्दू आता है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहता है, आपसे कहता है कि अल्लाह के रसूल क्यामत कब है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, क्यामत तो आएगी, तुमने क्या तैयार किया है? वो सहाबी कहते हैं, मैंने कुछ ज्यादा अमल, मेरे पास कोई नफिल नमाजें या नफिल रोजे ज्यादा नहीं है, बस ये है कि मैं अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता हूं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम उनके साथ होगे जिनसे तुम मोहब्बत करते हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ फरमा दिया, तुम में से कोई शख्स उस वक्त तक सही माने में मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि मैं उसके पास उसके बच्चे उसके घर वाले उसके वालिदैन और सारे लोगों से सबसे ज्यादा प्यारा ना बन जाऊं महबूब ना बन जाऊं। हमारा ईमान उस वक्त तक सही माने में ईमान नहीं हो सकता, हमारा सही माने में हमारी ताएत ताएत नहीं हो सकती, इबादत इबादत नहीं हो सकती जब तक हम हमारी दुनिया की सारी चीजों से बढ़कर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना महबूब अपना प्यारा न समझ लें। सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन के जमाने में इसकी बेशुमार मिसालें मिलती हैं, किस तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का मतलब आपकी इताअत व फरमाबरदारी, जहां आपने रोका है वहां रुक जाना, जो खबरें आपने दी उनकी तस्दीक करना, आपकी किसी बात को न झुठलाना, आपकी हर बात पर ईमान लाना, और जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुकने के लिए हुक्म दिया है वहां रुक जाना, और इबादत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक करना। इसका मतलब है अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह, कि मैं गवाही देता हूं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। जबानी दावा, तरीका अपनी मर्जी से, इबादत अपनी मर्जी से, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की कोई परवाह नहीं, बल्कि सुन्नत का मजाक, नऊज़ु बिल्लाह, ये ईमान की अलामत नहीं है, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत की अलामत नहीं है। लिहाजा
हमारा और आपका फ़र्ज़ है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का तरीक़ा जाने, और इसके लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए दीन को उसके असल सोर्सेस कुरान और हदीस की रोशनी में हम पढ़ें। सहाबा रज़ी अल्लाह अजमाइन ने कुरान और हदीस को कैसे समझा है, उस तरीके से समझें, तभी कहीं जाकर हम इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के फजल करम से सही माने में इंशाअल्लाह मोमिन बनेंगे। वरना मेरे भाइयों, जबानी जमा खर्च और जबानी दावे से कोई माने हकीकत में कोई मोमिन नहीं बन जाता। इल्म की ज़रूरत है, अमल की ज़रूरत है, इखलास की ज़रूरत है, ताअत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़रूरत है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें और आपको उसकी तौफीक अता फरमाए। नाज़रीन किराम, आइए हम आपको बताते हैं कि किस तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद करनी चाहिए आज के माहौल में, कैसे हम आपका दिफा करें। अल्लाह से दुआ है कि ये जो बातें बताई जा रही हैं इनको सुनकर समझकर हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम की सरबलंदी और नाम की रिफात और आपकी शोहरत और आपके दीन को पूरी दुनिया तक फैलाने और पहुंचाने में अल्लाह ताला हम सब की मदद फरमाए। आमीन अरहमर रहीमीन। सबसे पहले इंफरादी तौर पर, इंडिविजुअल तौर पर हर आदमी, हर मुसलमान मर्द और औरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दिफा के लिए क्या करना चाहिए, क्या कर सकते हैं। सबसे पहली बात, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुवत के जो दलायल हैं, जो अलामतें हैं, जो मौजिज़ात हैं, जिनके बारे में ज़रा बराबर भी शक नहीं, बेशुमार मौजिज़ात, जिनमें सबसे बड़ा मौजिजा कुरान करीम। ऐसा कुरान, ऐसा अल्लाह का कलाम है जिसमें हर किस्म के मौजिजात हैं, और उसके अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेशुमार मौजिजात। इन मौजिजात में गौर व फिक्र करना और अपने दिल में यकीन पैदा करना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाकई अल्लाह ताला के रब्बुल आलमीन के रसूल हैं, पैगंबर हैं, और उसके जरिए अपने ईमान को बढ़ाना, यह हर मोमिन का फर्ज है, इसकी कोशिश करनी चाहिए। कई ऐसे मौजिजात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारी बातें बताई कि ऐसा होगा, ऐसा होगा, ऐसा होगा। हम देख रहे हैं ये वाकया 1400 साल की पूरी तारीख गवाह है, आपने जो जो कहा वो होकर रहा। ऐसे कितने वाकयात हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से अल्लाह ने खाने में, पानी में, चीजों में बरकत अता फरमाई, बेशुमार। जानवर बात करने लगे, दरख्त अपनी जगह से हिल गए, खजूर का तना जिस पर खड़े होकर आप खुतबा देते थे रोने लगा, इस वजह से कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस पर टेका लगाकर खुतबा देते थे उसको छोड़कर मिंबर बनने के बाद आप मिंबर पर चढ़कर खुतबा देने लगे, इस फिराक में, इस जुदाई में बच्चे की तरह रोने लगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उतर कर उस तने को जिस तरीके से एक छोटे बच्चे को गोद लेते हैं और जिस तरीके से मुआनका करते हैं, इस तरीके से आप उसको थपाते हैं और उसको थमाते हैं, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हरकत के बाद उसका रोना कम हो जाता है। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मिंबर के नीचे उसको दफन करने का हुक्म दिया, और आपने फरमाया अगर मैं उसको ना थमाता तो ये क़यामत तक रोते रहता। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेशुमार मौजिजात हैं। मेरे नाज़रीन किराम, थोड़ा वक्त निकालिए देखने के लिए, पढ़ने के लिए। इसी तरीके से नंबर दो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और फरमाबरदारी के लिए कुरान में जो आयतें आई हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो अहकाम आए हैं, जो अवामिर आए हैं, जो आर्डर आए हैं, उनको जानना, उनको पढ़ना। कैसे कैसे अल्लाह ताला ने कुरान करीम में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करने का हुक्म दिया,
آپ کو فالو کرنے کا حکم دیا اور بتایا کہ مومن ہرگز ایسا نہیں ہو سکتا کہ اللہ اور اس کے رسول کے فیصلہ کرنے کے بعد اپنی طرف سے اس کے دل میں کوئی اعتراض ہو, اس کی مرضی ہو. نہیں. تو بہت ساری آیتیں ہیں قرآن کریم کی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہیں, ان کو دیکھ کر پڑھ کر سمجھنے کی ضرورت ہے تاکہ آپ کو معلوم ہو کہ اللہ تعالیٰ کے اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کیسی ہمیں اطاعت کرنی چاہیے تاکہ آپ کو اس کا احساس ہو. نمبر تین, آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر سنت محفوظ ہے, ایسے محفوظ ہے گویا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان ابھی موجود ہیں. اسی لیے علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ کی کتابیں, شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ کتاب ہے صفۃ صلاۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم من التکبیر الى التسلیم کانک تراها, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کا طریقہ تکبیر تحریمہ سے لے کر سلام تک گویا کہ آپ دیکھ رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز پڑھتے ہوئے. سبحان اللہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حج کا طریقہ گویا آپ دیکھ رہے ہیں کہ کیسا آپ حج کر رہے ہیں. جی, یہ سنت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بالکل محفوظ ہے. محدثین کرام کس طریقے سے اس حدیث کو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو محفوظ کرنے کے لیے کیسی محنتیں کی انہوں نے, کیسے دن رات وہ سفر کرتے تھے, کیسے دن رات وہ محنت کرتے تھے. امانت, خلوص, للہیت اور بالکل اپنے آپ کو قربان کر دینا بڑی جانفشانی کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو جمع کیا اور اللہ تعالیٰ نے ایسے علماء کو جی پیدا کیا جنہوں نے اپنی پوری زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی حفاظت میں گوا دی. تو ہمارا فرض ہے کہ ہم جانیں یہ کبھی کیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی حفاظت ہوئی. الحمدللہ آج صحیح حدیثوں کا انسائکلوپیڈیا آیا ہے. علماء کرام نے صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین کے زمانے سے لے کر آج تک اور انشاءاللہ قیامت تک ان کی محنتیں, ان کی یہ کاوشیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے گواہ ہیں. اور یہ بات کسی اور قوم میں نہیں ہے, یہ صرف امت مسلمہ کی خوبی ہے, یہ اللہ کا احسان ہے کہ قرآن کی حفاظت کی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی حفاظت کی, بلکہ صحابہ رضی اللہ اجمعین کے عمل کی حفاظت کی اور وہ زبان جس زبان میں یہ ساری چیزیں موجود ہیں اس کی حفاظت فرمائی. نمبر چار, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا احساس اور اس احساس کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ذات کو پہچاننا, آپ کی صفت کیسی تھی, جی آپ کے خد و خال کیسے تھے, یہ ساری چیزیں صحابہ رضی اللہ اجمعین نے ہم تک پہنچائی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیا تھے, آپ کی جسمانی کیفیت, آپ کیسے چلتے تھے, کیسے مسکراتے تھے, کیسے روتے تھے. سبحان اللہ, دنیا میں کوئی ایسا انسان نہیں اتنی باریکی کے ساتھ جس کی زندگی کے ساری حالتیں, سارے حالات جو ہے ریکارڈ ہوئی ہوں, دنیا میں ایک انسان کو آپ پیش نہیں کر سکتے, وہ اگر ہیں تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات کو ہم پر یاد کرنا, یہ پانچویں چیز ہے کہ آپ کے جو احسانات ہیں کہ آپ ہماری آسانی کے لیے, کسی بھی مسئلے میں اگر دو باتیں ہوتی تو اس میں جو آسان ہوتا اس کو اختیار کرتے, امت کو تکلیف نہ ہو. اگر میری امت کو تکلیف میں ڈالنے کا ڈرنا ہوتا تو میں میری امت کو حکم دیتا کہ ہر نماز کے ساتھ وہ مسواک کرے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امت کی آسانی کو دیکھ کر آپ جو حکم نہیں دے رہے لیکن آپ فرما رہے ہیں کہ اگر مجھے میری امت کو تکلیف میں ڈالنے کا ڈر نہ ہوتا تو میں یہ حکم دیتا کہ ہر نماز کے ساتھ وہ مسواک کرے. نمبر چھ,
हमें याद रखना चाहिए कि जो भी नेमत, जो भी अल्लाह ताला का एहसान हम पर है दुनिया और आखिरत की, इसका सबब अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बनाया, आपकी वजह से ये एहसानात हम पर है। नंबर 7, ये याद रखने की जरूरत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए, हम अपने आप से भी ज्यादा वो रहम दिल थे, अपने नफ्स से भी ज्यादा रहम दिल। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है अन्नबी औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम, के मोमिन यानी पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिनों पर खुद उनसे भी ज्यादा हक रखने वाले हैं। क्यों? उतने ज्यादा रहम दिल हैं। नंबर 10, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुरान करीम में जो आयतें हैं और जो हदीसें आई हैं जिनके जरिए हमें मालूम होता है कि आपका क्या मकाम है, उनके बारे में जानना हमें ज़रूरी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम कुरान और हदीस में क्या है, कैसे अल्लाह ताला ने आपकी तारीफ की, किस तरीके से अल्लाह ताला ने आपसे खिताब किया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत, मोहब्बत का तरीका, आपके साथ अदब, कैसे अल्लाह ताला ने हमें अदब करने का हुक्म दिया कि ऐ मोमिनो तुम्हारी आवाज अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज से ज्यादा बुलंद नहीं होनी चाहिए वरना तुम्हारे नेक आमाल बर्बाद हो जाएंगे। जी ऐ मोमिनो आपस में तुम जिस तरीके से पुकारते हो एक दूसरे को वैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मत पुकारो, अदब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से दिफा करते हुए दिल में नीयत आनी चाहिए, ये इरादा रखना चाहिए कि अल्लाह ताला हमें सवाब देगा और मैं ये अल्लाह के लिए कर रहा हूं, नामो नमूद के लिए नहीं कर रहा हूं। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमेशा दरूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खास तौर पर जुम्मे के दिन, और जहां जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दरूद पढ़ने का हुक्म दिया कसरत से दरूद। इससे बढ़कर क्या है कि जितनी मर्तबा आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजेंगे उतने ही मर्तबा फरिश्ते आपके लिए दुआ करेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को सीखना, सही किताबों कुरान करीम की तिलावत और उसके मानी में गौर व फिक्र करने के बाद उलमा से तफसीर सीखने के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों को पढ़ना, सही बुखारी, सही मुस्लिम, सुनन अबी दाऊद, तिर्मिजी, नसाई, इब्ने माजा और सही किताबें जो हैं उनका मुताला करना, ये हमारा फर्ज है मेरे भाइयों। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मजाक से दूर रहें, किसी भी किस्म का मजाक, आपकी सुन्नत का मजाक, नऊज़ु बिल्लाह, ये इंसान को काफिर बना देता है, दीन से निकाल देता है। और उसी तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के जाहिर होने पर, फैलने पर खुश होना, और सुन्नत अगर लोग अगर भूल जा रहे हैं तो उस पर अफसोस करना और सुन्नत को फैलाने की कोशिश करना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान वालों से मोहब्बत करना, आपकी औलाद, आपकी अज़वाज मुतहरात, उम्मातुल मुमिनीन, जी उनसे मोहब्बत करना, आले बैत से मोहब्बत, और इसी तरीके से सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन से मोहब्बत, उलमाए किराम से मोहब्बत, क्योंकि ये सारी चीज़ें ईमान की अलामतें हैं। ये बातें रहीं इनफिरादी तौर पर आपको मोमिन, एक मोमिन को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ क्या करना चाहिए, उनका सलूक कैसे होना चाहिए, ये जो है इनफरादी तौर पर रही। अब आइए एक खानदान वालों पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से दिफा करने के लिए क्या क्या करना चाहिए। सबसे पहले अपने बच्चों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और आपकी इत्तिबा पर तरबियत देनी चाहिए।
بچوں کو اس چیز کی تربیت دینی چاہیے کہ بچے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے لگے. اس کے لیے آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعات سنا سکتے ہیں. چھوٹے بچپن سے اس کو شروع کرنا چاہیے. ضروری کتابیں سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کتابوں کو گھر میں رکھیے تاکہ بچے پڑھیں. چھوٹی چھوٹی کتابیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت جانیں. اسی طریقے سے ایسے آج کل ویڈیو کلپس ہیں ماشاءاللہ جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے گوشوں کو بتایا گیا ہے, جس میں نہ میوزک ہے, جس میں ناجائز طریقے سے جی نہ انبیاء نہ کسی کی صحابی کی جو ہے کوئی تصویر وغیرہ نہیں بنائی جاتی الحمدللہ, بلکہ بہترین انداز میں ان کو بچوں کو پیش کیا گیا ہے. تو لہٰذا ایسے ویڈیو کو دیکھ کر طلبہ بچے بہت ہی متاثر ہوتے ہیں. تو ایسی ویڈیو ہم دکھا سکتے ہیں, جبکہ آج کل زیادہ تر یہ جو ہے ویڈیو کا زمانہ اور بچے جو ہے آن لائن پڑھنے کا زمانہ ہے. ایسی صورت میں ہم لوگ ایسے پروگراموں کے ذریعے بچوں کو اچھی باتیں سیکھنے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ان کے دلوں میں جاگوزی کرنے کی ہم کوشش کر سکتے ہیں. اسی طریقے سے ہفتے میں ایک بار آدھا ایک گھنٹے کے لیے سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درس اپنے گھر میں. آپ خود کوئی کتاب اٹھا کر سیرت کی کوئی کتاب, اور کتابوں میں بہترین کتاب الرحیق المختوم جو شیخ صفی الرحمن مبارک پوری رحمۃ اللہ علیہ کی, اور ماشاءاللہ کئی زبانوں میں اس کا ترجمہ ہے, انگریزی میں, اردو میں, جی بے شمار زبانوں میں الحمدللہ ترجمہ ہوا ہے. اس کتاب کے گوشوں کو اٹھا کر پڑھ سکتے ہیں ایک ایک دن, ایک ایک صفحہ, دو دو صفحہ مثال کے طور پر. اور بچوں کے لیے, بچوں کی عمر کے حساب سے بھی الحمدللہ کئی کتابیں سیرت کی آئی ہیں, ان میں سے بھی پڑھ سکتے ہیں. اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو بچوں کے دلوں میں جاگوزی کرنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دعائیں ہیں ان دعاؤں کو یاد کرانا چاہیے. بچوں کو جی سکھانا چاہیے کہ وہ دعائیں یاد کرے, خاص طور پر صبح اور شام کی نمازوں کی, ضرورت پر اور مناسبتوں پر جو دعائیں ہوتی ہیں ان دعاؤں کو پڑھنے کے لیے, یاد کرنے کے لیے بار بار پوچھنا چاہیے کہ صبح کی دعائیں تم نے پڑھی ہے کہ نہیں پڑھی ہے. اور اسی طریقے سے بچوں کو وصیت کرنی چاہیے کہ روزانہ ان کے پاس جو بھی جیب خرچ کے لیے اگر پیسے دیا جاتا ہے تو اس میں سے 10 روپے, 5 روپے غریبوں پر صدقہ کریں, محتاجوں کو کھانا کھلائیں, اس کے ذریعے مدد کریں, تاکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو عادت تھی سخاوت کرنے کی, غریبوں کا خیال کرنے کی, وہ عادت ہمارے بچوں کے اندر آئے. اسی طریقے سے بچوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ باتیں جو ضرب المثل کے طور پر بیان کی جاتی ہیں, جیسے المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدیه, یا من سلم الناس من لسانه ویدیه, مسلمان وہ ہے جس کے زبان اور جس کے ہاتھ کے شر سے دوسرے محفوظ رہیں. انظر اخاک ظالما او مظلوما, اپنے بھائی کی مدد کرو چاہے وہ ظالم ہو یا مظلوم ہو. صحابہ نے کہا کہ مظلوم کی تو مدد کرتے ہیں, ظالم کی کیسے کریں؟ کہا کہ ظالم کا ہاتھ پکڑ لو, ظلم سے روکو. یسرو ولا تعسرو, آسان کرو مشکل نہ کرو. ایسی باتیں جو ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حکمت بھری چیزیں ہیں, ایسی باتوں کو بچوں کو سکھانا چاہیے اور زندگی میں اپنی ضرورت کے حساب سے ان کا استعمال ہونا چاہیے. اسی طریقے سے فیملی کے درمیان سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر کمپٹیشن, معلومات پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سیرت کے واقعے سے, چلو بتاؤ کہ جنگ بدر کب ہوئی, فتح مکہ کب ہوا, چلو بتاؤ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کتنے مرتبہ حج کیے. ایک ہی بار حج کیے, لیکن طلبہ کو اپنے بچوں کو بتانے کے لیے, سکھانے کے لیے. اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک دن گزاریں گے, چلو 24 گھنٹے, یعنی گھر میں آج ہم لوگ فری ہیں انشاءاللہ, اور 24 گھنٹہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے مطابق گزاریں گے. اس طریقے سے اگر عادت پڑے
तो बेहतर है, उम्मीद है कि इंशाअल्लाह हमारी जिंदगी बेहतर होगी और जरूर इंशाअल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक पूरी जिंदगी गुजारने की हम कोशिश करेंगे। ये बातें रही कि फैमिली में, एक घर में क्या क्या काम हो सकता है। अब आइए, तालीमी इदारे हैं, स्कूल हैं, कॉलेजेस हैं, ऐसे कॉलेजेस में, स्कूल में कैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम आपकी इज्जत की तरफ से दिफा कर सकते हैं, आपकी सीरत को कैसे फैला सकते हैं। क्योंकि सबसे बड़ा मसला कि इंसान जब किसी चीज को नहीं जानता है तो उसका दुश्मन बनता है, ये इंसान की तबीयत है। आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को फैलाइए, घर घर पहुंचाइए, देखिए कि लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से मुतासिर होकर इस दीन में दाखिल होंगे। जरूर तलबा के दिलों में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को दाखिल करना और यह बताना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने ज्यादा हुकूक हम पर हैं, हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन हुकूक को अदा करने के लिए हमें क्या करना चाहिए। इसी तरीके से मुख्तलिफ मौकों पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर स्कूल में, कॉलेजेस में लेक्चर्स मुनाकिद किया जाए, तकरीरें रखी जाएं, स्कूल के सिलेबस में, कॉलेज के सिलेबस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के नाम पर एक सब्जेक्ट, एक मादा दाखिल किया जाए, बाकायदा एक सब्जेक्ट। इसी तरीके से यूनिवर्सिटियों में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर, सीरत के नाम पर जी मुख्तलिफ रिसर्च इदारे मुतय्यन किए जाएं, रिसर्च सेक्शन बनाया जाए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के नाम पर, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के नाम पर तलबा को बहस लिखने, एसेस, कंपटीशन, मुकाबले और इसी तरीके से किताबें लिखने की तरगीब दी जाए और इनामात दिए जाएं, और एग्जीबिशन जो लगते हैं किताबों के एग्जीबिशन शहरों में, उसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के नाम पर एक एग्जीबिशन में बाकायदा एक शॉप और एक दुकान खोली जाए जहां पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पेश किया जाए। स्कूल में एग्जीबिशन और ऐसे नुमाइश रखे जाएं जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को बताया जाए कि आपकी सीरत कैसी रही, आपके अखलाक कैसे रहे, आपका तआमुल कैसे रहा। इसी तरीके से लाइब्रेरियों में सीरा कॉर्नर के नाम से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से जो भी चीजें हैं, किताबें और जो भी मटेरियल है वहां रखा जाए, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी पर मुख्तलिफ नाहियों से इंसाइक्लोपीडिया तैयार किया जाए, ऐसा मौसुआ जिसकी वजह से मुख्तलिफ मजालात में, मुख्तलिफ मैदान में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत को उभारा जाए। और यूथ समर कैंप में मुख्तलिफ नशातात और एक्टिविटीज रखा जाए जिसकी वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और आपकी सीरत को पहचानने का जज्बा पैदा हो। और इसी तरीके से प्रेस कॉन्फ्रेंस और मीडिया के साथ, और ऐसे मीडिया में ऐसे लोगों को लाया जाए गैरों के जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हालात से वाकिफ हैं और इंसाफ पसंद हैं, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से मुतासिर हैं। बेशुमार ऐसे गैर मुस्लिम भाई बहन मिल जाएंगे जो माशाल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से मुतासिर है, तो हम मीडिया में लाकर उनसे इंटरव्यू करके लोगों को पैगाम दे सकते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात कैसी थी, आपके अखलाक कैसे थे। इसी तरीके से गैर मुस्लिमों में इंसाफ पसंद लोगों ने जो कुछ कहा, बेशुमार लोगों ने जी एशिया और यूरोप के लोगों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ की है और आपके बारे में बेहतरीन जुमले आपने लोगों ने बताया है,
उनको लोगों के सामने पेश किया जाए। सेमिनार और कन्वेंशन में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को उभारा जाए और यह बताया जाए कि आपकी सीरत और आपकी सुन्नत हर जमाने में हर जगह के लिए बिल्कुल मुनासिब और सूटेबल है और उसी के जरिए अमन फैल सकता है, इंसाफ हो सकता है। और इसी तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से छोटे छोटे किस्से और वाकयात किताबों में, मकालों में, और इसी तरीके से जो मैगजीन और न्यूज़पेपर के जो एडिटर्स हैं उनसे मिलकर उनके मैगजीनों में या उनके न्यूज़पेपरों में एक कॉर्नर लिया जाए कि इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को इसमें हम डालेंगे, हफ्ते में एक बार ही सही कि इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को हम बयान करेंगे। और इसी तरीके से टीवी चैनल्स, सैटेलाइट और मुख्तलिफ जो भी वीडियो ये प्रोग्राम वगैरह जो बनते हैं उसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर बाकायदा प्रोग्राम बनाए जाएं और पुरकशिश प्रोग्रामों के जरिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को आम किया जाए। और इस तरीके से लोकल टीवी चैनल और सैटेलाइट चैनल्स में बाकायदा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बच्चों के लिए, बड़ों के लिए मुख्तलिफ मराहिल के हिसाब से, मर्दों के लिए, औरतों के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के मुख्तलिफ गोशे उजागर किए जाएं ताकि लोग आपकी सुन्नत और सीरत को देखकर आपके नक्शे कदम पर चलने की कोशिश करें, आपकी इत्तिबा करें। अब आइए दावती तालीमी इदारे, स्कूल के बारे में और कॉलेज के बारे में तो बताया हमने, लेकिन दावती सेंटर, दावा सेंटर जितने ज़्यादा हैं माशाल्लाह, और इस तरीके से वेलफेयर सेंटर्स हैं, इनका क्या काम है? इनकी ड्यूटी है कि अपने इदारों में बाकायदा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को उजागर करने के लिए कमेटी बनाए जाएं, अलग डिपार्टमेंट और शोबे बनाए जाएं ताकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की के दीन की मदद, आपकी सुन्नत की मदद, आपकी तरफ से दिफा करने के बारे में वो प्लानिंग करें और उसके मुताबिक उन प्लानिंगों को जो है उसकी तदबीक करें। इसी तरीके से एग्जीबिशनों में, कॉन्फ्रेंसों में बाकायदा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जी सीरत का एक कॉर्नर किराए के तौर पर लेकर वहाँ आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में किताबों को रखें, लोग आएं और देखें। और इसी तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और आपकी सीरत को फैलाने के लिए जो हजरात आपकी सीरत पर किताबें लिखे हैं उनको बुलाकर, अच्छी किताबों के लिखने वालों को बुलाकर इनाम दिए जाएं, अवार्ड दिया जाए। और ये बहुत बड़ा काम है मेरे नाज़रीन किराम कि मुख्तलिफ ज़बानों में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को फैलाया जाए, मुख्तलिफ ज़बानों में। आज माशाल्लाह हिंदुस्तान में कितनी ज़बानें हैं, लेकिन अफसोस अगर आप देखेंगे कि इन ज़बानों में क्या सीरत पर जितनी किताबों की ज़रूरत है मुश्किल से मिलेंगी। ये बड़ी बड़ी मशहूर किताबें, अर-रहीकुल मख्तूम का तर्जमा हुआ है, सही बुखारी का तर्जमा हुआ है, सही मुस्लिम का तर्जमा हुआ है, हरगिज नहीं। बल्कि अफसोस की बात यह है कि हम मुख्तलिफ किस्म के मैसेजेस बनाकर लोगों में फैलाते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आपकी एक हदीस, आपका एक मौजिजा, आपका एक हुस्न सलूक, आपका एक नमूना एक बेहतरीन अंदाज में, उसको खूबसूरत अंदाज में बनाकर व्हाट्सएप के जरिए, सोशल मीडिया के जरिए हमने फैलाने की कभी फिक्र नहीं की। जरा याद कीजिए कि हम में जो माशाल्लाह आईटी मैदान में काम करने वाले और ऐसे इमेजेस बनाने वाले जो माशाल्लाह बड़े खूबसूरत अंदाज में शरीयत के हुदूद का ख्याल करते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और सीरत पर रोजाना
या हफ्ते में एक बार ही सही, अगर हर जगह से हर जबान में अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को और सीरत को फैलाएंगे तो बताइए क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ कोई अपने दिल में कोई दुश्मनी रखेगा? हरगिज नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और सीरत पर मुख्तलिफ जबानों में किताबों को फैलाने की जरूरत है। मैगजीन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर निकालने की जरूरत है। ई मैगजीन ही सही बल्कि जो मशहूर मैगजीन है उसमें एक सफा खरीद कर ही सही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को खास करने की जरूरत है। और इसी तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नुसरत और दिफा के ताल्लुक से जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं उनमें मदद करने के लिए हमें उन ऐसे लोग इदारों की फंडिंग करने की जरूरत है। हाँ, आप आईटी लाइन में काम करने वाले, इंटरनेट में बैठकर काम करने वाले ऐसे लोगों से गुजारिश है कि इस दीन के लिए आप लोगों का बहुत बड़ा रोल होना चाहिए। आप लोग बहुत कुछ कर सकते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को फैलाने के लिए। ऐसे वेबसाइट बनाए जाएं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, ऑनलाइन न्यू ग्रुप्स बनाए जाएं जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और आपके पैगाम को दूसरों तक पहुंचाने की हम कोशिश करें। इसी तरीके से ऑनलाइन लाइव चार्ट्स जी, जिसमें दूसरों के साथ बैठकर उनको बताया जाए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत कैसी। आप ईमेल इस्तेमाल करते हैं, हर कोई ईमेल इस्तेमाल करता है। ईमेल के आखिर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से एक जुमला, एक लाइन आपके अखलाक के बारे में या आपकी कोई हदीस जो आपके हर ईमेल के साथ जाए जी। इसी तरीके से आप जी जो फेमस सर्च इंजिन्स हैं गूगल वगैरह जैसे, ऐसे जगहों में ऐसे वेबसाइट्स में आप जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के ताल्लुक से लेक्चर किताबों का आपकी सीरत का आप ऐलान दे सकते हैं, ऐड दे सकते हैं। बहुत सारा काम अल्हम्दुलिल्लाह आईटी के मैदान में जो लोग हैं वो कर सकते हैं। आज ज़रूरत है इस बात की कि आज का जो माहौल है, जिस तरीके से जिस तेज़ी के साथ आज के मीडिया में हम अपनी बात को फैला सकते हैं, उतने ही तेज़ी के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को फैलाने में हमें काम करने की ज़रूरत है। असहाबे खैर हज़रात से गुजारिश है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से जो एक्टिविटीज़ हैं सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी नुसरत के ताल्लुक से, आपकी तरफ से दिफा के ताल्लुक से ऐसे प्रोजेक्ट की वो मदद करें, ऐसे प्रोग्रामों की मदद करें। मिसाल के तौर पर बिलबोर्ड्स और बम्पर स्टिकर्स इनको प्रिंट करें जिसमें हदीसें हों, जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नसीहतें हों और इनको फैलाएं। और इसी तरीके से चैनल्स में, मुख्तलिफ चैनलों में पैड एयर टाइम टीवी और रेडियो में यानी बाकायदा पैसे देकर एयर टाइम लिया जाता है कि आपके चैनल में 24 घंटे में 15 मिनट नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर जो है आप दीजिए, हम उसके आपको किराया हम देंगे। इस तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को फैला सकते हैं। और असहाबे खैर हजरात को चाहिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर रिसर्च वर्क के लिए, खासकर ऐसे काम के लिए ऐसे सेंटर मुतय्यन करें, म्यूजियम बनाएं, लाइब्रेरी बनाएं जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत की किताबें मौजूद हों। और जैसे जैसी चीज़ें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक और उनके किरदार को पहचानने के लिए जो भी तरीक़ा हो सकता है, जायज़ तरीक़ा, उनको जो है अपनाया जाए। कैसेट हो जी, ऑडियो या वीडियो कैसेट, या किताबों को छापना हो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तलब से मुख्तलिफ ज़बानों में। और इस तरीके से कॉम्पिटिशन बच्चों में, बड़ों में, मर्दों में, औरतों में सालाना कॉम्पिटिशन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर और सीरत पर। इसकी वजह से इंशाअल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचानने के लिए जी हर छोटा और बड़ा आगे बढ़ेगा,
खास तौर पर स्कूल के तलबा के दरमियान, कॉलेज के तलबा के दरमियान ऐसे कॉम्पिटिशन मुनाकिद करने की ज़रूरत है। उम्मीद करता हूँ कि हम सब अपनी जिम्मेदारी को समझ कर उसको निभाने के लिए हम इंशाल्लाह ज़रूर कोशिश करेंगे। नाज़रीन किराम, ये बहुत बड़ा फरीज़ा है। हम ऐसे मौके पर थोड़ी देर के लिए उठते हैं फिर सो जाते हैं, इससे मसला हल नहीं होगा। चलिए हम अहद करें कि इंशाअल्लाह ज़रूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और सीरत को हम पूरी दुनिया में घर घर में हम इंशाअल्लाह फैलाएंगे, ताकि ये रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए सारे घरों में, सारी दुनिया में रहमत फैल जाए, अमन फैल जाए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें और आपको उसकी तौफीक अता फरमाए और हमारे गुनाहों को माफ़ फरमाए, और अल्लाह ताला इस मुल्क में और सारी दुनिया में ये जो बीमारी, कोरोना की बीमारी फैली हुई है, अल्लाह ताला जल्द अज जल्द अल्लाह ताला सारी दुनिया से इसको पाक करे, अमन व अमान अता फरमाए। अल्लाह ताला अपने रहमत को, अपने नबी रहमत की ज़िंदगी को आम करे, और आपको जैसा कि फरमाया रफ़अना लक ज़िक्रक, कि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपके नाम को बुलंद किया है, पूरी दुनिया में आपका नाम बुलंद हो जाए। आमीन अरहमर रहीमीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वसल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।